अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, देखो सांज भरा करने पे आधा विला करने पे शुरू ड्राइवर साहब गड्ढे को जब मंडी आना है तेरी खैर। दोस्तों आज दोस्तों देखो भरा करने पाए दोस्तों अपनी मिट्टी छिके खड़े हैं रकबे जो चेक के जो देखो भरा करने पाए ड्राइवर साहब गड्डी को मंडी आते अंदर गड्डी दे अंदर बाहर आ गए ड्राइवर साहब गड्डी को निचले थे बस अल्लाह खैर करे। गड्डी गड्डी का पैर जमीन नहीं लगता, पता नहीं वजह क्या बनी खड़ी है। तो दोस्तों देखो इतना भरा कर पाए इतना देखो चेक करो इतना मिट्टी सट्टी खड़े हैं देखो अगे करें रह गया ऐसे आज बाद रात दिन लगे करें मिस्त्री ते देखो इतना भरा थी गया पूरी रात गड्डी चलती रहेगी ते हारी भी चलती खड़े देखो हाली थोड़ा भरा था और थोड़ा जहाँ बच्चा पीछे ही कुछ सेट करना ही था। ड्राइवर साहब गड्डी दी आज बंब कट्टी वतन गड्डी के धुआं धार गड्डी हवा है आज गड्डी तो पैर तलने नहीं लगते, पता नहीं वजह क्या बनी खड़ी है। सही तो देखो मिट्टी चाहते खड़े है मिट्टी तो चाह के देखो भरा कर खड़े हैं उन्हें सा देखो इधर बराबर करनी है जो घा पीछे पे बराबर मिट्टी करने के उन्हें सा कल्टी पाए चेक करो देखो उन्हें सा कल्टी मेरे पे जमीन चलो पक्की आ गई है मिट्टी ते उन बाद कल्टी मेरे पाए कल्टी मार के वाला इतो छिके सो खट्टे नाल ड्राइवर साहब गड्डी दी बंब कट्टी वदन ड्राइवर साहब आप गड्डी दी बंब कट्टी वजह बिया पर ट्रैक्टर खड़े थे चेक करो। ड्राइवर साहब गड्डी को आज माफ़ को नहीं किया सारी रात गड्डी को हवा पहुँचाई रह गए। दोस्तों ड्राइवर साहब गड्डी दी बंब कट्टी वजह आज गड्डी को साह नहीं बलता गड्डी का गेयर कितना ही पहुँच वेंदे हवा कितना ही पहुँच वेंदी है गड्डी उस्मान से पहुँच वेंदी।